जो आर्टिफिशियल घोंसले हैं देखने में बेहद खूबसूरत लगते हैं। गार्डन में इसको हैंग करें तो बहुत ही अच्छा लुक क्रिएट होता है। तो जब भी मैं इसको नर्सरी पर जाती लेने के बारे में सोचती तो इसकी प्राइस मुझे ज़्यादा लगती थी, 200, 250, 300। तो यहाँ पर जब मैं स्ट्रीट नर्सरी पर आई तो छोटे साइज़ का मुझे 60 रुपये में मिला और बड़े साइज़ के जो प्राइस है ये 100 रुपये है। तो आप इसको ले सकते हैं अपने गार्डन में डेकोरेशन के लिए, जो काफ़ी अच्छा है। इसमें ले चलते हैं गार्डन में, इसको हैंग करेंगे, देखते हैं बर्ड्स में आती हैं कि नहीं आती हैं। वैसे बर्ड्स जो होती हैं नेचुरली अपना घोंसला खुद ही बनाते हैं, लेकिन गार्डन में ये काफ़ी अच्छा लुक क्रिएट करेगा। आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।